हेलो स्टूडेंट्स, क्लास 3 चैप्टर 3 इक्वेटिक एनिमल यानी कि जलीय जीव। इक्वेटिक एनिमल्स आर द क्रिएचर दैट लिव इन वाटर। पहले तो जान लेते हैं कि इक्वेटिक एनिमल किसे कहते हैं। इक्वेटिक एनिमल यानी कि जलीय जीव में होते हैं जो जल में रहते हैं, जो पानी में रहते हैं, ऐसे जीवों को हम जलीय जीव कहते हैं। लुक एट द पिक्चर ऑफ सम वाटर एनिमल। कुछ पानी के जीवों की पिक्चर दी गई है। एंड राइट देयर नेम चूजिंग फ्रॉम द हेल्प बॉक्स, और बॉक्स की सहायता से उनका नाम लिखना है। फर्स्ट है हमारा, इट इज ए मच फेवर्ड रिवर फिश। यह एक बहुप्रतीक नदी की मछली है। द रोजर शार्प टीथ ऑफ ए ग्रुप ऑफ दीज फिश कैन प्रोड्यूस ए विक्टिम द साइज ऑफ ए काउ टू ए स्केलेटन विद इन मिनट्स। इन मछलियों के समूह के उस्तरे की तरह नुकीले दांत होते हैं, यानी कि रोजर शार्प टीथ। रोजर शार्प टीथ का मतलब होता है उस्तरे की तरह दांत होते हैं, जिससे यह बड़े आकार की गाय जैसे पशुओं का शिकार करके उसको कुछ ही मिनट में कंकाल बना देती है। समझ में आ गया? यानी कि अगर बड़े जैसे गाय जैसे आकार का कोई शिकार इन्हें मिल जाए तो कुछ ही मिनट लगती हैं उसको कंकाल बनने में। तो इसको क्या कहते हैं हम? पिराना। PIRANHA, पिराना। पिराना फिश। ये जो फिश है हमारी, ये है पिराना फिश। टू, दिस सी क्रिएचर हैज 8 आर्म। इस जलीय जीव की 8 भुजाएं होती हैं। अब कौन सा जलीय जीव है जिसकी 8 भुजाएं होती हैं? पिक्चर में देख लेते हैं। ये देखिए, ये है जिसकी 8 भुजाएं होती हैं, इसे कहते हैं हम ऑक्टोपस। OCTOPUS, ऑक्टोपस। थर्ड, दिस स्ट्रेंथ लुकिंग फिश हैज ए स्ट्रेंज ब्रीडिंग हैबिट। अजीब दिखने वाली इस मछली की प्रजनन की अजीब आदत होती है। द मेल फिश हैज ए पाउच ऑन हिज बेली। नर मछली के पीठ पर एक थैले की आकार की रचना होती है। एंड द फीमेल लेग एग इन इट, और मादा मछली इस थैले में अंडे देती है। तो ये कौन सी है? इसे कहते हैं हम सी हॉर्स। सी हॉर्स देख लेते हैं। ये जो हमारा ये है, ये हमारा सी हॉर्स। 4, दिस डेडली फिश प्रे ऑन अदर सी क्रिएचर। यह मछली दूसरे समुद्र के जीवों को शिकार बनाती है, और इसको क्या कहते हैं हम? शार्क। अब शार्क देख लेते हैं कौन सी है। ये हमारी शार्क है।
5. These large animals live in the sea in the Arctic region. यह बड़ा एनिमल आर्टिक रीजन के समुद्र में रहता है। एंड सी हैज़ 2 सुक्स, इसके 2 बड़े दांत होते हैं। इसे क्या कहते हैं हम? वलरस, WALRUS, वलरस। और वलरस कौन सा है? ये जो है ये है हमारा वलरस। 6. इट इज द लार्जेस्ट मैमल्स इन द वर्ल्ड, यानी कि संसार का सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है हमारा? ब्लू व्हेल, BLUE, ब्लू WHALE, ब्लू व्हेल। अब ब्लू व्हेल कौन सा है? ये हमारा ब्लू व्हेल है। ये ब्लू व्हेल सबसे यानी कि संसार में सबसे बड़ा एनिमल्स होता है। 7. ए वेरी इंटेलिजेंट काइंड ऑफ व्हेल, यह व्हेल की तरह बहुत ही बुद्धिमान होता है। इट कैन बी ट्रेंड टू डू मैनी थिंग्स, इसे बहुत सी वस्तुओं के द्वारा प्रशिक्षित किया जा सकता है। तो इसे क्या कहते हैं? डॉल्फिन, DOLPHIN, डॉल्फिन। और डॉल्फिन देख लेते हैं कौन सी? ये है हमारी डॉल्फिन। इसी के साथ ये हमारा जो है चैप्टर 3 कंप्लीट हो जाता है। थैंक्स।